Edinburgh, a city that never fails to amaze, beckons you with its rich history and timeless charm. A unique blend of ancient and modern, Edinburgh thrives with vibrant culture and historical significance, captivating travelers worldwide. Join us as we embark on a journey through Edinburgh's top 10 attractions. Perched atop Castle Rock, the Edinburgh Castle reigns supreme, a testament to Scotland's tumultuous past. This fortress, steeped in history, has played a pivotal role in the nation's story, offering breathtaking views of the city. A visit to Edinburgh is incomplete without witnessing the grandeur of this majestic castle. Next, we stroll down the Royal Mile, the city's historical heart. This bustling street, pulsating with vibrant shops and historic buildings, tells tales of Edinburgh's past. Its lively atmosphere is a testament to the city's enduring spirit. A walk along the Royal Mile is a walk through history. For the adventurous, Arthur's Seat offers an escape into Edinburgh's wilder side. This ancient volcano and hill fort is a testament to natural beauty, steeped in history. From its peak, a panoramic view of the city unfolds. Arthur's Seat, a natural wonder right in the heart of the city. From the haunting beauty of Holyrood Palace to the modern marvels in the Museum of Edinburgh, this city offers an adventure at every corner. The National Museum of Scotland is a treasure trove of artifacts, while the Scott Monument stands tall as a tribute to a literary legend. The Royal Botanic Garden is a burst of color and life, and the Edinburgh Zoo a haven for wildlife. Edinburgh, a city that weaves a tale of history, culture, and breathtaking beauty. Until next time, keep exploring, travel enthusiasts. That concludes our journey through the enchanting city of Edinburgh. Embrace the thrill of discovery, explore these remarkable attractions, and share your unforgettable experiences. Thank you for traveling with Travel Hungry. Don't forget to like, share, and subscribe for more exciting travel content. तो फाइनली मैं पहुंच गया हूं हिथ्रो एयरपोर्ट। यहां पे इमिग्रेशन हो गया। इमिग्रेशन तकरीबन 20 से 25 मिनट लंबा हुआ था यार। तो मैंने ना एक इमिग्रेशन पे पूरा एक डेडिकेटेड वीडियो बना रखा है, आई बटन में उसका लिंक मिल जाएगा, तो वो भी देख लो। और हकीकत में हिथ्रो पे इमिग्रेशन अच्छा होता ही है यार। अब मैं लगभग पहुँचा यहाँ पर शाम को 4:30-5 बजे, और मेरी अब कल सुबह की फ़्लाइट है एडिनबरा के लिए, तो इसीलिए मैं कहीं बाहर नहीं जा रहा, एयरपोर्ट को ही एक्सप्लोर करूँगा। एयरपोर्ट पे ही मैं अपनी नाइट स्पेंड करूँगा, क्योंकि तो यार यहाँ से सिटी जाऊँगा, फिर वहाँ होटल लूँगा, फिर वापस आऊँगा, तो ये बहुत टाइम कंज्यूमिंग भी हो जाएगा, बहुत कॉस्टली भी हो जाएगा। तो इसलिए सोचा मैंने कि मैं एयरपोर्ट पर ही नाइट स्टे कर लूँगा और आपको पूरा हिथ्रो एयरपोर्ट दिखा दूँगा। तो बस अब मैं लगेज वगैरह मेरा आ चुका है पूरा। हिथ्रो पे कॉफ़ी के प्राइसेस देखो, 230, 290, 190। प्राइस लाते 4 pound, इसके पिछले 4 सही है भाई। देखते हैं मिल गया है वेजिटेबल सॉसेज रोल और एक एक्सप्रेसो कॉफ़ी 7.5 pound, ये भी छोटी वाली है और ये 7.5 pound 800 रुपये का, तो ये गए देख लो भाई यूके कितना सस्ता है। खाना देखो भाई, मतलब हद है यार, मतलब चीज़ टमाटर सलाद 4.25 pound का, बस 500 रुपये का। चिकन पास्ता 400 रुपये का, ठीक है, और चिकन पेपकॉर्न पास्ता ये भी 4.25 pound का। और देखो ये गोभी और ये हैम 5.25, अंडा पत्ता गोभी और ये मिला के 5.25 pound का। ये बटर नट्स और सलाद
चिकन पनीर का करते सलाद स्मोकी ये भी है 5.5 टमाटर सलाद चावल टमाटर ग्रीन पल्ट स्मोक का ये भी सलाद है, ये भी है, गजब है यार। ये टमाटर पत्ता गोभी टमाटर ये है 370 चला कमाल। ये रोस्ट वेजिटेबल भाई पता नहीं क्या नाम ही नहीं सुना था। एक लोग 390 दो लोग 6 का साग आलू ये लो भाई आलू का साग चावल नान है सागर वाले चिप्स सर ये साले तो हम दिवाली हम दिवाली मनाते हैं तो शाह प्राइस देखो भाई स्कॉटलैंड बस अभी बोली होने वाली है तो हाँ लेट हो गया था अच्छा नहीं मूड हो गया तो फाइनली बैठ गया मैं एडिनबरा के फ्लाइट पर बस अभी निकल रहे हैं एडिनबरा पे से यहाँ से 1 घंटे का फ्लाइट है अब 1 घंटे में पहुँचेंगे गर्मी है बाहर बारिश भी लगी हुई है बाद में बिगड़ गया पहुंच गया एडिनबरा इतना छोटा एयरपोर्ट है जो
यहाँ बस बस भी नहीं आई और सिंपल सा मैम बना के पैनल जाने का इससे मैं जयपुर में था ना। ये बस भी हमारी आई, यहाँ से बस ये हम निकल जाएंगे सिंपल। तो बहुत छोटा सा एक्चुअली एडिनबरा खुद ही बहुत छोटी सी मतलब कॉम्पैक्ट सी कंट्री है, सॉरी कैपिटल है, स्कॉटलैंड कैपिटल है, बहुत कॉम्पैक्ट है। लैंड कर गए, यहाँ इमिग्रेशन का कुछ होगा नहीं क्योंकि यूके की कॉन्स्टिट्यूशन आता है। एयरपोर्ट consider it done. Quality is always on the menu. Italian coffee. अब मुझे आना रखो यहाँ से, ये दिखा सामने स्टॉप ए, स्टॉप ए से बस मिलेगी सीधा सिटी सेंटर के लिए और वहाँ से तकरीबन 600 मीटर पैदल चलना पड़ेगा। ये सिटी सेंटर यही है मेरे ख्याल से ना, स्काई लाइन वाली बस एयर लिंक 100 नंबर, ये एक की बस है जो सीधा जाती है आपके सिटी सेंटर में, वहाँ से आपको जहाँ जाना है वहाँ जा सकते हो। सबसे पहले आपको यहाँ से जैसे बाहर आओगे एयरपोर्ट से बाहर आते ही आपको स्टॉप ए ढूंढना है, स्टॉप ए ढूंढो, स्टॉप ए इस पार्क बस में बैठ जाओ। इसका फ्लैट जो रेंट है वो 5.5 pounds है ना, और शायद आना जाने का 8 pounds है, ओपन है, मैंने वो नहीं लिया, मैंने एक साइड का पे किया है। और अच्छी बस है और अभी मैं शायद बस निकल चुकी है तो मैं ही हूँ, तो बाकी पूरा को व्यवस्था अच्छी कर रखी है सामान वगैरह रखने के लिए। तो ये तकरीबन लेगी 30 से 32 minutes, ये तकरीबन लेगी 30 से 32 मिनट और ये मुझे छोड़ेगी सेंट एंड्रयू, लास्ट स्टॉपेज है सेंट एंड्रयू से, फिर मुझे 600 मीटर सेंट एंड्रयू स्क्वायर, वहाँ से 600 मीटर बाद में आप पहिया करके फिर पहुँच जाएंगे। तो तो ये है तरीका आप सिटी सेंटर से एयरपोर्ट से सिटी सेंटर कैसे पहुँचोगे। अब ऊबर भी है भाई, बहुत महंगी है ऊबर, यूके में ऊबर मत करना, बहुत एक्सपेंसिव है, इनका ड्रॉप पिकअप का ही 5 pounds का खर्चा वैसे ही है। और मेट्रो भी है, मेट्रो का 7 pounds से स्टार्ट था और कुल मिला के मुझे बस ठीक लगी तो बस बैठ लिए। बाकी मैं आपको होटल जाकर बताऊँगा कैसे क्या आने का है। बस सबसे सिंपल रास्ता है कि आप एयरपोर्ट से बाहर निकलो, एयर लिंक की 100 नंबर की बस पकड़ो, स्टॉप के पे आ जाओ और सिटी सेंटर पहुँच जाओ, ठीक है। मौसम बहुत ठंडा, चिल हवा, टेम्परेचर है 6 degrees, बाकी यहाँ कानों से सीटियाँ बज रही है, भूख वैसे लग रही है, रात को सोया हुआ नहीं तो वैसे भी पंगा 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 या अभी सिर्फ जोर सवारी आई है तो देखते हैं कब तक निकलता भाई। ये देखो पूरी बस उन्होंने उसी हिसाब से ही बना रखी है और सामने आपके डिस्प्ले है एयरपोर्ट और लास्ट में आएगा सेंट एंड्रयू स्क्वायर। ये लगभग
8 में ये लिंक, ये लगभग 30-35 मिनट का सफ़र होगा हमारा। जुकाम लग गया भाई, ये मेरा छोटू, बाकी सामान मेरे पास बन गया। ये ट्राम मतलब वास्तव में बहुत छोटा है, स्कॉटलैंड बहुत छोटा है, मतलब कॉम्पैक्ट सा है। बस से उतरते ही मैं बस के पास में था होटल मेरा, ये कैस ग्रास मार्केट के अंदर है हॉस्टल, तो बस मैं वहाँ पहुँच गया। और यहाँ पे लोचा क्या ना यार, वही चेक इन टाइम 3 बजे के बाद का है, तो मैं पहुँच गया तकरीबन 9-10 बजे के आसपास ही पहुँच गया। तो उन्होंने मुझे एक टोकन दे दिया और सारा लगेज मैंने लॉकर रूम में रख दिया। अब आज मेरे पास मतलब मेरे लिए इसमें ब्रेकफास्ट था नहीं इंक्लूडेड इसके अंदर, तो मैंने ब्रेकफास्ट लिया है। तो चलो देखो बाकी वीडियो। ये है नाश्ता 4.5 पाउंड का, ये देखो जूस, चाय, पानी, कॉफी, चीनी भी नहीं होता इसमें, वाइट शुगर लेते हैं मछली भाई। दही भी है, ये है 4.5 पाउंड का। But it takes a while to get through. But it's not a look.